तो गाइस दिस इज माय फर्स्ट वीडियो ऑन माय यूट्यूब चैनल और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 50,000 रुपीज़ का गेमिंग पीसी बिल्ड। और अगर आप इनमें से एक व्यक्ति हो जो 50,000 रुपीज़ के अंदर एक अच्छा गेमिंग स्ट्रीमिंग एडिटिंग वाला पीसी ऑलराउंडर पीसी बनाना चाहते हो तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है और वीडियो से काफ़ी आपको हेल्प मिलने वाली है। तो वीडियो को देखते रहना आखिर तक और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना चैनल पर। तो जैसा कि हमने बोला 50,000 रुपीज़ के अंदर गेमिंग पीसी बिल्ड, तो इस पीसी बिल्ड पे आप 1080p 60 fps प्लस आपको गेमिंग कर सकते हो। कुछ सिनेरियो पे आपको 1440p पे आप गेमिंग कर सकते हो, आपको उसमें बेटर fps देखने को मिल जाएगा। इसके साथ साथ आपको स्ट्रीमिंग एडिटिंग काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल जाएगा। और इस वीडियो को लाइक करना जितना हो सके और वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस हमने पहला कंपोनेंट चूज़ किया AMD Ryzen 7 2700। अब बोलोगे भाई कि आप तो लेटेस्ट जनरेशन थर्ड जनरेशन चल रहा है तो सेकंड जनरेशन क्यों बोल रहे हैं। तो मैं बोलना चाहता हूँ कि Ryzen सेकंड जनरेशन कुछ भी बुरा नहीं है और मेरे प्राइस की टू परफॉर्मेंस देखने को मिल जाए। आपको अमेजोन पे 14,600 में आपको इजीली मिल जा रहा है। 14,600 में और क्या चाहिए। 8 कोर 16 थ्रेड आपको देखने को मिल जा रहा है। 6 गीगाहर्ट्ज़ इसकी बेस क्लॉक है और बूस्ट 4.1 गीगाहर्ट्ज़। ध्यान रखना है सिंगल कोर बूस्ट है। आप अगर आपका सिलिकॉन अच्छा है, कूलिंग अच्छा है तो आपको 4.4 गीगाहर्ट्ज़ आपको इजीली आपको ओवरक्लॉक कर सकते हो और काफ़ी आपको अच्छा देखने को मिल जाता है। 65 वाट की TDP है और आपको 20 MB की कैशे मिल जा रहा है और जेन टर्की आर्किटेक्चर के ऊपर बेस्ड है तो काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है। प्राइस टू परफॉर्मेंस इससे आप गेमिंग भी कर सकते हो और एडिटिंग भी अच्छी खासी। एडिटिंग तो आप अच्छी खासी कर सकते हो। अगर आपका सिर्फ मोटिव है आपको सिर्फ गेमिंग करना चाहिए तो देन आपको Ryzen 5 3600 के ऊपर जा सकते हो। लेकिन अगर आपका गेमिंग के साथ साथ आपको एडिटिंग और स्ट्रीमिंग भी करना चाहते हो तो मैं हाईली रिकमेंडेड करूँगा कि आपको यही प्रोसेसर लो। तो बात करें इसकी प्राइसिंग की तो आपको अमेज़ॉन पे 14,600 में इजीली मिल जाएगा। ऑफलाइन पे तो 14,000 में भी मिल सकता है। तो देख लेना आपको कहाँ पे बेटर प्राइस आपको देखने को मिल जाए। तो वैसे हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट हमने चूज़ किया मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड हमने चूज़ किया MSI B450M Pro VDH Max। काफ़ी अच्छी मदरबोर्ड आपको देखने को मिल जाता है। अप टू 64 GB तक रैम आप पे इंसर्ट कर सकते हो। 4 रैम स्लॉट आपको देखने को मिल जाता है और एक M.2 SSD स्लॉट भी आपको देखने को मिल जाता है। अगर फ्यूचर में M.2 स्लॉट भी लगा सकते हो तो काफ़ी अच्छी आपको बात देखने को मिलता है। बात करें इसकी VRM सेक्शन की तो VRM सेक्शन भी काफ़ी अच्छी है। VRM सेक्शन भी मिल जाए, डिसेंट VRM सेक्शन भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी आप ओवरक्लॉक भी इजीली कर सकते हो। मतलब इतना हाईली ओवरक्लॉक तो नहीं कर सकते हो, बजट मदरबोर्ड है, लेकिन छोटा मोटा ओवरक्लॉक भी कर सकते हो। जैसे कि हम नाम के आगे मैक्स सुना होगा तो मैक्स आपको आउट ऑफ द बॉक्स Ryzen थर्ड जनरेशन को सपोर्ट कर सकता है। तो अगर आप बाद में अगर 3600 भी या फिर 3700 भी लगा सकते हो, कोई आपको इशू नहीं होगा। और बात करें इसकी प्राइसिंग की ऑनलाइन ऑफलाइन 6,800 में इजीली ऑफलाइन ऑनलाइन मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी मदरबोर्ड है। और बात करें इसकी मेमोरी की तो मेमोरी हमने चूज़ किया 16 GB की 2 8GB किट। तो अगर जैसे कि Ryzen आपको प्रेफर करता है हाई स्पीड स्ट्रीम की तो 3200 मेगा इसकी स्पीड है और काफ़ी अच्छी आपको मतलब देख रैम मिल जाता है। बात करें इसको ऑनलाइन ऑफलाइन प्राइस की तो 6200 में आपको इजीली ऑनलाइन ऑफलाइन आपको देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी आपको रैम देखने को मिल जाएगा। तो गाइस हमने नेक्स्ट कंपोनेंट चूज़ की WD Green 240 GB M.2 SSD की। तो बात करें इसकी प्राइसिंग की ऑनलाइन ऑफलाइन आपको इजीली 2500 यानी 2600 अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। काफ़ी अच्छी आपको SSD देखने में, हालांकि मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ। ये लगाने से आपके सिस्टम पे काफ़ी अच्छी स्नैपनेस आपको देखने को मिल जाएगा। काफ़ी अच्छी आपको SSD है। और बात करें हमारे यानी नेक्स्ट कंपोनेंट की यानी ग्राफिक्स कार्ड। तो ग्राफिक्स कार्ड हमने चूज़ किया Inno3D का GTX 1650 सुपर। ये ग्राफिक्स कार्ड का भी बजट होने के अंदर काफ़ी अच्छी आपको परफॉर्मेंस दे देगा। और अगर आप बाद में फ्यूचर में अगर कोई अच्छी ग्राफिक्स कार्ड लगा सकते हो तो भी लगा सकते हो। और मैं फ़िलहाल अभी ये बजट है इसीलिए मैं चूज़ कर रहा हूँ बजट वाला ग्राफिक्स कार्ड। तो GTX 1650 सुपर और 4GB DDR6 के साथ आता है। 192 बिट की ग्राफिक्स कार्ड है और काफ़ी अच्छी आपको 6 पिन कनेक्टर वाला ग्राफिक्स कार्ड है। तो काफ़ी अच्छी आपको ग्राफिक्स कार्ड प्राइस टू परफॉर्मेंस देखे तो काफ़ी अच्छी आपको हाई सेटिंग्स पे 60 FPS प्लस आपको गेमिंग करवा देगा। तो काफ़ी अच्छी आपको ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिल जाता है। प्राइस टू परफॉर्मेंस ऑनलाइन ऑफलाइन में आप 13,000 में आपके इजीली ऑनलाइन ऑफलाइन स्टोर में आप इजीली खरीद सकते हो। बात करें हमारे SMPS की तो SMPS हमने चूज़ किया Corsair VS 550 वाट की। तो आपको आप चाहते हो तो CX भी ले सकते हो। CX थोड़ा महंगा है इसलिए मैंने VS सीरीज़ भी लिया। तो VS सीरीज़ काफ़ी अच्छा है। आपको ऑनलाइन ऑफलाइन 3500 से 3600 के अंदर इजीली आपको देखने मिल जाए। तो काफ़ी अच्छी आपको SMPS बाद में अगर 1660 सुपर भी
लगा सकते हो, कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। तो काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिल जाता है SMP। और बात करें नेक्स्ट कंपोनेंट की, तो नेक्स्ट कंपोनेंट हमने चूज़ किया इसकी कैबिनेट। तो कैबिनेट हमने चूज़ किया NT स्पोर्ट्स का 511 8GB टेम्पर्ड वाला आपको देखने को मिल जाएगा ये कैबिनेट। फ्रंट में आपको 3 ARGB आपको फ़ैन देखने को मिल जाएगा और पीछे एक शायद देखने को मिल जाएगा फ़ैन, और काफ़ी अच्छी आपको प्राइस टू परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाएगा। बात करें इसकी ऑनलाइन ऑफलाइन प्राइसिंग की, तो ऑनलाइन ऑफलाइन 3800 में इजीली आपको देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी हमारे बिल बन चुका है और आई होप वीडियो भी पसंद आया होगा। तो वीडियो पे ने अपनी चैनल पे ने अपनी चैनल को भी सब्सक्राइब लेना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक कर लो गाइस। मिलते हैं और नए वीडियो में। अंटिल देन टेक केयर, बाय बाय।